जी सर, मैं ज़ात कश्मीर से आया हूँ। मुझे 10 साल से तकलीफ़ है। मैं काफ़ी जगह से इलाज कराया लेकिन मैं ठीक नहीं हुआ। तो नेट पे मैंने चेक किया डॉक्टर साहब का, जो बहुत अच्छा लगा मुझे। बहुत अच्छा इलाज है। तो टीके दवाइयों से ये इलाज नहीं, ना और किसी तरीके से इलाज, ये तरीका सबसे बेहतर है।